नमस्कार दोस्तों, मिस्टर इंडिया कार ऑटो टेक्निकल में आपका स्वागत है। हम उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। ये टोयोटा का इटॉस है। इसमें कस्टमर कंप्लेन है, गाड़ी मिशिंग हो रही है, मिसफायर हो रहा है। चेक करेंगे क्या प्रॉब्लम है। मैंने स्कैन किया है, चेक इंजन लाइट भी ऑन है इसका। गाड़ी मिसफायर भी हो रही है। चालू करेंगे एक बार। इसमें कोड आ रहे हैं, सिलेंडर 3 और 4 मिसफायर करंट में कोड आ रहे हैं। तो हम चेक करेंगे 3 और 4 नंबर। तीसरा नंबर है स्टेबिलिटी माल फंक्शन, उसका कुछ नहीं। ये 3 और ये 4 नंबर है, 3 4 नंबर ये 2 है, दोनों का चेक करेंगे। निकालने के बाद इंजन में कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है। 2 नंबर निकालेंगे क्या? 2 नंबर निकालने के पड़ रहे हैं। फर्स्ट नंबर पे निकालने में भी पड़ रहे हैं। और मिसफायर इसमें आपको दिख रहा है, मिसफायर पॉइंट फर्स्ट पे कुछ नहीं है, 2 पे कुछ नहीं है, तीसरा नंबर पे मिसफायर बता रहा नहीं, चौथा नंबर पे, दोनों पे मिसफायर बता रहा है गाड़ी। दोनों सिलेंडर मिसफायर बता रहे हैं। देख सकते हैं कितना मिसफायर है। आल सिलेंडर मिसफायर काउंट बता रहा है 122, 127, 10 11 10 11 मिस काउंट हो रहा है। तो हमने इसका स्पार्क प्लग चेक किया, स्पार्क प्लग ख़राब था, चेंज कर दिया स्पार्क प्लग इसका। चारों स्पार्क प्लग मैंने इसका चेंज कर दिया है। दिख रहा हूँ चाहे वो देना पड़ता हो इस कस्टमर को। ये आपको चालू करके दिखाते हैं क्या है। अभी गाड़ी चालू किया मैंने। अभी देख सकते हैं एक भी मिसफायर नहीं बता रहा। तो एक्चुअली इसका स्पार्क प्लग का प्रॉब्लम